अगर यहाँ से ऊंचाई कम होती तो शायद मैं छलांग लगा देता। और यहाँ पे जो है रास्ते भी बहुत ऊबड़ खाबड़ हैं। और तुम्हें जो है यहाँ से अलग ही व्यू देखने को मिलेगा। वो देखिए, द मोस्ट वंडरफुल वाटर। नहीं भाई जाए नहीं यार, बाद रहने दो, रास्ता तो यहाँ को आएगा। है क्या रास्ता ब्रो? चलो